वापस आने में थोड़ा टाइम है। फिर आएगा अभी। अभी का आएगा थोड़ी देर बाद। हाँ आएगा ना। ओके हाय हाय कर दो थोड़ा चिल्ला के सर। सर आपके पास एंड्रॉइड फ़ोन तो रहेगा ना? एंड्रॉइड फ़ोन स्पेस होगा ना उसमें? ओके गेट डाउन गेट डाउन। Okay, come back. मैम स्विमिंग तो आती ना मगर इस जगह में तैर नहीं पाओगे आप। हाँ, पता है। हमको भी नहीं आता। हालत खराब हो जाएगी। सर इसी में तो मजा है। अगर ऐसे जाओगे तो क्या मजा आएगा? तो गाइस गेट डाउन। क्यों कर रहा है? अभी ठीक हो जाएगा। ओके कम बैक। क्या नदी का नाम क्या है? यस रिवर। अच्छा से नहा दिया। क्या मैम? नॉर्मल है बस इतना ही है अभी तो। अभी तो ये नॉर्मल है कुछ भी नहीं है। नहीं होता मैम। वीडियोस में देख लेना भैया। वीडियो मैम वीडियो देखना बोल रहा हूँ। अपनी वीडियो जब गेट डाउन हुए ना आप लोग तब की वीडियो। हाँ